सब्सक्राइब करें पीके बाइक्स चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट हैवी बाइक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Let's go. This video is brought to you by CarCraft. Check description for more information. अस्सलामुअलैकुम ब्यूटीफुल फ्रेंड्स, माय नेम इज़ अरसलान अहमद एंड यू आर वाचिंग पीके बाइक्स। तो फ्रेंड्स, आज हम जिस बाइक का रिव्यू करने जा रहे हैं वो है यामाहा का YZF R1 2016 मॉडल है ये। आज हम इस बाइक का रिव्यू करेंगे और लास्ट में हम बात करेंगे इस बाइक की प्राइस के बारे में और लेंगे इस बाइक का थोड़ा सा रिमांड। तो फिलहाल आपका कीमती टाइम जाया किए बगैर हम चलते हैं अपने इस रिव्यू की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये है आपके यामाहा YZF की फर्स्ट लुक। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसकी इंडिकेटर्स जो हैं वो मिरर पर सेट किए गए हैं। इसके अलावा इसकी आप नीचे फ्लैट लाइट्स देख सकते हो, नीचे आपको मिल जाती है प्रोजेक्शन हेडलैम्प्स। इसके अलावा नीचे देख लें तो हार्ड प्लास्टिक का मड गार्ड है जिस पर यामाहा भी लिखा हुआ और फ्रंट टायर की ग्रिप वगैरह भी आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी हम बात कर लेते हैं इसके फ्रंट टायर के साइज़ की। आपको बताता चलो, इसका जो फ्रंट टायर है ये 120/70 का टायर है और इसमें 17 इंचेस के आपको अलॉय रिम मिल जाते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, फ्रंट टायर पर आपको मिल जाती हैं ड्यूल डिस्क जो कि 320 mm साइज़ की हैं। ये डिस्क हाइड्रोलिक डिस्क हैं और 4 पिस्टन कैलिबर सिस्टम के साथ है और यहाँ पर आपको ABS का सिस्टम भी मिल जाता है, यानी कि एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम है जो कि ड्यूल चैनल सिस्टम है। ड्यूल चैनल का मतलब है आपको फ्रंट टायर पर भी और बैक टायर पर भी जो डिस्क ब्रेक है उसमें आपको ABS सिस्टम मिल रहा होता है। बैक टायर की बात कर लें तो यहाँ पर आपको 190/55 का टायर मिल जाता है। उसके साथ ही साथ आपको 17 इंचेस के आपको अलॉय रिम मिल जाते हैं और जो डिस्क ब्रेक है इसमें 220 mm की सिंगल पिस्टन ABS सिस्टम वाली डिस्क ब्रेक आपको मिल रही है और दोनों तरफ आपको ट्यूबलेस टायर मिल रहे होते हैं। तो फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं इसके मीटर की। आपको बताता चलूँ, आप ये देख सकते हैं फुली कलर्ड इसका मीटर है और इसके मीटर में आपको टैकोमीटर, स्पीडोमीटर, फ्यूल गेज और गियर इंडिकेशन जैसी ऑप्शंस मिल रही है। इसके अलावा आपको यहाँ पर मोड की ऑप्शन मिल रही होती है, पावर मोड्स वगैरह, ट्रैक्शन कंट्रोल वगैरह की ऑप्शंस भी आपको यहाँ पर मिल रही होती हैं। राइट ग्रिप की बात कर लें तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर रेड कलर का किल स्विच मिल जाता है और इसके अलावा आपको यहाँ पर मोड्स के चेंज करने का ऑप्शन मिल रहा होता है। और यहाँ पर देखें तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर डिपर की ऑप्शन मिल रही होती है। नीचे अगर देखा जाए तो हाई एंड लो बीम की ऑप्शन आपको मिल जाती है और साथ ही आपको ट्रैक्शन कंट्रोल्स की ऑप्शंस यहाँ पर मिल रही होती हैं जिसमें जो कि मोड्स आप अपनी मर्ज़ी से भी चेंज कर सकते हैं। और जिस तरह इस बाइक को आप चला, अगर आप नए राइडर हैं तो इसको आप अपनी मर्ज़ी से अपने मोड पर रखकर इसको चला सकते हैं और मज़ीद मैं इस बारे में बात करूँगा लास्ट में। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको बताता चलूँ इसके टैंक में आप 17 लीटर तक पेट्रोल डाल सकते हैं और इसकी जो लॉन्ग की एवरेज है 15 to 20 किलोमीटर पर लीटर देने की सलाहियत ये बाइक रखता है। अगर इसके शॉर्ट रूट की एवरेज देखी जाए तो यही बाइक आपको 10 to 15 किलोमीटर पर लीटर देने की सलाहियत रखता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको बताता चलूँ इस बाइक का जो टोटल वेट है 199 kg इस बाइक का वेट जो है वो काउंट किया जाता है। इसके अलावा आप इसके बैक टायर की ग्रिप वगैरह भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी आपके लिए चलते हैं इसके मोनोशॉक की तरफ और आपको बताता चलो इसमें जो मोनोशॉक एडजस्ट किया गया है ये है 4-वे एडजस्टेबल इसका मोनोशॉक है और इसकी क्वालिटी वगैरह भी आप देखते हैं। साथ ही साथ आपको बताता चलूँ कि फ्रंट पर जो सस्पेंशन यूज़ हो रहे थे वो है 43 mm इन्वर्टेड फोर्क्स फुली एडजस्टेबल आपको फ्रंट सस्पेंशन भी इसके मिल जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं इसके इंजन की। इसके इंजन में जो डिस्प्लेसमेंट मिल जाती है वो है 998 क्यूबिक सेंटीमीटर, यानी कि 998 क्यूबिक सेंटीमीटर आपको यहाँ पर इसकी डिस्प्लेसमेंट मिल जाती है। और ये एक लिक्विड कूल्ड इंजन है जिसमें आपको इनलाइन 4 सिलेंडर DOHC यानी कि ड्यूल ओवरहेड कैमशाफ्ट इसका इंजन मिल जाता है जो कि 16 वॉल्व्स पर मुश्तमिल है। इसके अलावा इसके अगर बोर की बात की जाए तो 79.0 mm इसका बोर मिल जाता है और अगर इसके स्ट्रोक की बात की जाए तो 50.9 mm इसका स्ट्रोक मिल जाता है। कंप्रेशन रेशो की बात कर ले तो 13.0:1 हमें यहाँ पर इसके कंप्रेशन रेशो मिल जाता है। इसके अलावा आपको मिल जाता है इसमें EFI का सिस्टम यानी कि इलेक्ट्रिक फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम मिल जाता है। इसमें आपको 6 गियर्स मिल जाते हैं। पहला गियर आगे लगता है, बाकी के 5 गियर बैक साइड पर लगते हैं जिन्हें आसान लफ्ज़ों में रिटर्न शिफ्ट कह रहे होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोगों का बहुत क्वेश्चन होता है कि इस बाइक की क्या हॉर्स पावर है, क्या टॉर्क है और क्या टॉप स्पीड ये बाइक देता है। तो यहाँ पर आपको बताता चलूँ कि इसकी जो हॉर्स पावर है ये 198 bhp यहाँ पर हमें इसकी हॉर्स पावर मिल जाती है जो कि 13,500 RPM पर मिल रही होती है।
इसके अलावा फ्रेंड्स आपको बताता चलो जो इसकी टॉर्क है ये 112.4 यानी कि 112.4 न्यूटन मीटर हमें यहाँ पर इसका टॉर्क मिल जाता है, जो कि 11,500 आरपीएम पर हमें मिल रहा होता है। तो फ्रेंड्स अब बात कर लेते हैं इसकी टॉप स्पीड की। इसकी जो टॉप स्पीड है ये 9.90 सेकंड में 233 किलोमीटर पर आवर पर जाने की सलाहियत रखती है। इसके अलावा जो इसकी मेन टॉप स्पीड है वो है 288 किलोमीटर पर और ये बाइक चलने की सलाहियत रखता है। अभी हम इस बाइक को स्टार्ट करेंगे और चेक करेंगे इसके साउंड को, और लास्ट में हम बात करेंगे इस बाइक की प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड्स आपने अभी यामाहा YZ-F R1 का रिव्यू देखा, तो कुछ टेक्निकल एडवांटेजेस पूछेंगे हम जोनी भाई से जो आपको गाइड करेंगे। जी जोनी भाई, थोड़ा सा गाइड करने मज़ीद जो आपने इसमें मॉडिफिकेशन वगैरह की, उसके अलावा इसमें मतलब क्या मज़ीद और चीज़ें जो छुपी हुई हैं अभी इस बाइक की। यार R1 का जिसका भी आप रिव्यू कर रहे हैं 2016 मॉडल का, R1 का मैं आपको वैसे एक जनरल थोड़ा सा बैकड्रॉप अगर दे दूं तो 1997 में यामाहा कंपनी ने ये YZ-F R1 के नाम से लॉन्च किया था और टू डेट आज तक ये बहुत इनका फ्लैगशिप मॉडल और बहुत मशहूर मॉडल जा रहा है ऑल ओवर द वर्ल्ड, और पाकिस्तान में भी इसी तरह लोग बहुत पसंद करते हैं। तो ये 2016 का मॉडल आप देख रहे हैं, ये नई शेप इन्होंने लॉन्च की थी 2015 में और अभी तक 2018 तक यामाहा R1M जो इन्होंने निकाला है वो भी तकरीबन इसी जैसी है। जी, R1M से काफ़ी मिलता जुलता तकरीबन सेम बाइक है, लेकिन उसमें कुछ मज़ीद उन्होंने जो है वो उसको मज़ीद अच्छा किया है, उसका पावर मज़ीद बढ़ाई है, उसमें वेट रिडक्शन किया है कार्बन फाइबर पार्ट्स डाल के, तो वो इससे भी मज़ीद ताकतवर बाइक है। बिल्कुल, उन्होंने H2 का मुकाबला नहीं करना। H2 के मुकाबले के चक्कर में तो सारी कंपनीज अब जो है वो हुई हुई है। दूसरा ये बाइक ऑब्वियसली हम 2018 में इस वक्त हम लोग हैं, तो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स तो हर चीज़ में बहुत ज़्यादा आते जा रही हैं, मोबाइल फ़ोन में, घड़ियों में और चीज़ों में भी, तो मोटरसाइकिल्स आर नो एक्सेप्शन। तो मुझे कुछ ऐसा भी इसका मैंने पढ़ रहा था जब इसकी आर्टिकल इसका पढ़ा था, तो इसको आप अपने मोबाइल के साथ भी इजीली कनेक्ट कर सकते हैं, इसमें कुछ ऐसा ऑप्शन है? जी, इसमें इस तरह की काफ़ी ऑप्शन है, बल्कि अगर आप आगे इसका आप मीटर देखें तो वो मीटर भी आपको एक छोटा वीडियो गेम की तरह का लगता है, जैसे टैब लगा होता है इसी तरह टैब की तरह का है। जिस तरह हम लोगों को पुराने मीटर्स देखने की आदत थी, एनालॉग मीटर्स सुइयाँ लगी हुई हैं, तो उससे काफ़ी लोगों ने चेंज कर दिया है। बाकी जिस तरह बाकी बाइक्स में भी हो रही हैं ABS बिल्कुल स्टॉक अब आता जा रहा है, सही, इसमें पावर मोड्स काफ़ी आपको मिलते जा रहे हैं, तो ये सारी चीज़ें जो कंपनीज अब बाइक्स में एडवांसमेंट्स लेके आ रही हैं, उसमें फ़ायदा ये है कि जो नया राइडर है वो भी चलाते हुए इस तरह की जो पावरफुल बाइक्स हैं उनमें कंफर्टेबल फील करता है। अदरवाइज़ अगर आप 1000 cc बाइक को वैसे पाकिस्तानी रोड पे चलाना चाहें तो काफ़ी मुश्किल काम है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ताकत आपके पास होती है। सही। अच्छा जोनी भाई, इसमें जो मतलब कोई नया राइडर आता है तो वो इसमें कोई ऐसा सिस्टम है, ऐसा कंट्रोल सिस्टम है कि वो नए राइडर के लिए मतलब बाइक स्लिप वगैरह ना हो, तो ऐसा क्या कुछ थोड़ा सा गाइड करें? नए राइडर्स को असल में ना पता नहीं होता, वो कहते हैं हम बाइक तो परचेज कर लिया अब, लेकिन वो थोड़ा सा डर होता है चलाने में, तो उन्हें कौन से मोड पे मतलब थोड़ा सा ये चीज़ बताएं। जी, जिस तरह अभी हम लोग डिस्कस कर रहे थे मोड्स, इसके अंदर पावर मोड्स जो हैं वो काफ़ी ज़्यादा दे दिए हुए, इसमें डिफरेंट सेटिंग्स आप अपने हिसाब से बाइक की कर सकते हैं। जो राइडर को बहुत अच्छा पुराना बाइक चलाने वाला है वो अपने हिसाब से बाइक को सेटअप कर सकता है पूरा, जो नॉविस है या जो कोई नया राइडर है जिसने बाइक अभी रिसेंटली परचेज़ किया है तो वो अपने हिसाब से बाइक को सेट कर सकता है। जो कुछ तो बाइक में कंपनी की तरफ से प्री सेटिंग्स आती हैं, लेकिन उसके अलावा इस बाइक में बहुत अच्छी बात ये हुई है कि आप उन प्री सेटिंग्स में भी जाके मज़ीद छेड़खानी करके बाइक को अपने हिसाब से, अपने राइडिंग स्टाइल के हिसाब से उसको ट्यून कर सकते हैं। तो जिसमें मैंने आपको बताया कि ABS की सेटिंग्स हैं, पावर मोड्स की सेटिंग है, आप बाइक को फुल पावर पे भी यूज़ कर सकते हैं, आप उसकी पावर हाफ पे भी ला सकते हैं, तो इस तरह के इसके अंदर काफ़ी एडवांटेजेस हैं, मतलब नए राइडर्स के लिए काफ़ी अच्छी है। और दूसरा ये कि जो इसमें अपने मॉडिफिकेशन वगैरह की है उस पर अगर थोड़ा सा पहले तो वो बताएंगे कि मतलब क्या क्या मॉडिफिकेशन है, वो मैंने आपको दिखाई भी वीडियो में, तो मतलब कितना खर्चा आ जाता है अगर कोई अपने बाइक में ऐसी कोई मॉडिफिकेशन कराना चाहता है, और क्या उसका फिलहाल मॉडिफिकेशंस का तो मैं आपको बताऊँ, मोटर स्पोर्ट्स की इंडस्ट्री से अगर कुछ लोग वाकिफ़ हों तो उनको पता होगा कि ये तो एक इस तरह का खर्चा कराने वाली फील्ड है कि आप इस पे 3, 4, 5, 10 लाख रुपए भी बाइक पे लगा सकते हैं, और उस हिसाब से भी हो सकता है कि वो बाइक जिस तरह की आप बनाना चाह रहे हैं उस तरह की ना बने। बट जो नॉर्मल किस्म की जो मॉडिफिकेशंस हैं जो काफ़ी अब कॉमन हो गई हुई है, ऑल ओवर द वर्ल्ड लोग करते हैं, वो एग्जॉस्ट सिस्टम है जिसमें थोड़ी सी परफॉर्मेंस भी बाइक की बढ़ जाती है, उसके अलावा
आपके आवाज़ का जो एक एलिमेंट है, लोगों को आवाज़ थोड़ी सी ज़रा बाइक्स की लाउड पसंद होती है, वो कर सकते हैं। तो वो हम लोगों ने इसमें हॉट बॉडीज़ का एग्जॉस्ट सिस्टम आता है, हाँ जी, वो हम लोगों ने इंस्टॉल किया हुआ है। उसके अलावा कुछ सेफ्टी के हवाले से होते हैं क्रैश प्रोटेक्टर्स जिसमें हम लोगों ने लगाए कि खुदा न खास्ता बाइक अगर आपका कुछ छोटा मोटा टिप ओवर कर जाए लेफ्ट पे या राइट पे अगर गिर जाए, तो क्रैश प्रोटेक्टर्स लगे हुए होते हैं कि जो बाइक की बॉडी को बचाते हैं कि उसमें कोई निशान या कोई स्क्रैचेस वगैरह ना आए। और इसके अलावा शॉर्ट लीवर्स इंस्टॉल्ड हैं। फिर इसमें हम लोगों ने एयर फ्लो बेहतर करने के लिए इसकी फ्रंट पे जो स्क्रीन लगती है उसको आफ्टर मार्केट वाइजर बोलते हैं, डबल बबल वाइजर, वो इंस्टॉल किया है हम लोगों ने। तो छोटी मोटी इस तरह की मॉडिफिकेशन हैं जो हम लोगों ने की हैं। और प्राइस वाइज जिस तरह आपने बात की तो ये चीज़ें काफ़ी कॉस्टली हैं, बिल्कुल। हम लोग को इम्पोर्ट करना पड़ता है सारा सामान अमेरिका से, यूरोप से, क्योंकि यहाँ पे तो लोकल मैन्युफैक्चरिंग नहीं है और यहाँ पे ये चीज़ें अवेलेबल नहीं है, तो उसमें हम लोगों को फ्रेट भी पड़ जाते हैं और ड्यूटीज़ भी काफ़ी देनी पड़ती है। वो एक मिसाल दूंगा ना कि प्लॉट लेना आसान होता है पर घर बनाना मुश्किल होता है, तो वो चीज़ होती है। बड़ी सी मिसाल दी आपने, और बिल्कुल अब आपने ठीक कहा कि ये बाइक्स ले लेना, खरीदना मेरे ख्याल में कोई इतना बहुत उसके मॉडिफिकेशन के ऊपर चार्जेस करना और उस हिसाब से इनको रखना अप टू डेट करके, वो थोड़ा सा इशू हो जाता है, कॉस्टली है। बहुत शुक्रिया जोनी भाई आपका, आपने अपना कीमती टाइम दिया हमें। और लास्ट में आपका होस्ट अरसलान अहमद और जोनी भाई आपसे इजाज़त चाहेंगे इस दुआ के साथ कि अल्लाह आपको हमेशा खुश रखे, मुझे अपनी दुआ में याद रखेगा, जोनी भाई को अपनी दुआ में याद रखेगा, अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।